मिस्टर लकी, आपको किसी ने दिल से याद किया है। जल्द से जल्द अपना फोन उठाए। लकी जी, आप कहाँ पे हो? आपसे कोई जरूरी बात करना चाहता है लकी जी। कृपया करके जल्द से जल्द अपना फोन उठाए। मिस्टर लकी, आपका कोई चाहने वाला का फोन आ रहा है। प्लीज बात को समझिए और अपना कीमती समय निकाल कर अपना फोन उठा लीजिए। फोन उठा लीजिए। हेलो मिस्टर लकी, प्लीज पिक अप द फोन।